दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube चैनल टेक होम में। दोस्तों आज हम अनबॉक्स एंड रिव्यू करेंगे एक नए कीबोर्ड CB-GK12 का और देखते हैं क्या है खास इस कीबोर्ड में। तो चलते हैं अनबॉक्सिंग की तरफ। बॉक्स को ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा कॉस्मिक बाइट का मैनुअल, साथ में मिलेगा एक की पुलर जो कि कीज निकालने के काम आएगा। इसके साथ अटैच है एक केबल जो कि 1.8 मीटर की नॉन ब्रेडेड केबल है। अब निकाल लेते हैं हम अपना कीबोर्ड जो कि मेन आइटम है और इसको निकालेंगे हम बड़े आराम से। इसको निकाल लेते हैं और इस कवर को रख देते हैं हम साइड में। ये है हमारा कॉस्मिक बाइट का कीबोर्ड। पीछे से देखेंगे तो पीछे से इसकी बॉडी थोड़ी प्लास्टिक की है। ये प्रीमियम क्वालिटी ऑफ प्लास्टिक है जिसमें कि 2 एडजस्टेबल स्टैंड भी दे रखे हैं। इसको ओपन करेंगे, यही देखिए एडजस्टेबल स्टैंड है। और ये है हमारा कॉस्मिक बाइट का कीबोर्ड। दोस्तों सबसे पहले आते हैं इसकी प्राइसिंग पर। इसका कंपनी ने प्राइस रखा है 2599, पर ये आपको 1900 से 2300 का मिल जाएगा अलग अलग साइट्स पर। मैंने इसको अमेजन से 2000 का मंगाया है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो कंपनी ने इसका बेस एल्यूमिनियम का लगाया है और उस पर लगी हैं प्रीमियम क्वालिटी की प्लास्टिक की कीज जो कि एक टैक्टाइल एंड रिएक्टिव इंप्रेशन देती हैं। ये एक कॉम्पैक्ट मैकेनिकल रेनबो LED कीबोर्ड है जिसमें 104 कीज हैं। हर रो की कीज डिफरेंट कलर की दिखाई देगी जो एक रेनबो इफेक्ट देगी। वेट की बात करें तो इसका वेट 980 ग्राम्स है। ये कीबोर्ड देता है आपको एंटी घोस्टिंग फीचर। और दोस्तों आप पूछेंगे कि एंटी घोस्टिंग होता क्या है। दोस्तों जब हम एक नॉर्मल कीबोर्ड पर एक साथ 2 या 2 से ज़्यादा कीज प्रेस करते हैं तो वो हमारे सिस्टम पर एग्जीक्यूट नहीं होती, मतलब उन कीज की डिमांड मिस हो जाती है सिस्टम पर दोस्तों मैकेनिकल एंटी घोस्टिंग कीबोर्ड में अगर आप एक साथ जितनी भी कीज़ को प्रेस करेंगे वो सारी कीज़ आपको सिस्टम पर पूरी तरह से एग्जीक्यूट होती दिखाई देगी। दोस्तों जब आप गेमिंग करते हैं तो आपको एक साथ रन, जंप, फायर, वेपन लोडिंग के लिए कीज प्रेस करनी पड़ती है जो कि एक नॉर्मल कंप्यूटर में नहीं हो पाता। इसलिए मोस्टली गेमर्स या प्रोफेशनल मैकेनिकल एंटी घोस्टिंग फीचर कीबोर्ड का यूज़ करते हैं। दोस्तों इस कीबोर्ड में आपको देखने को मिलेगी डिफरेंट काइंड ऑफ थीम्स। आपको करना क्या, फंक्शन की को दबा के रखना है और इंसर्ट की को आप जब भी प्रेस करेंगे तो आपको अलग अलग थीम्स देखने को मिलेंगी।